आवाज आपकी YouTube न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें YouTube के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। केंद्रीय नेतृत्व के आह्वान पर अजमेर के रेलवे कैरिज कारखाने के बाहर रेलवे कर्मचारियों ने नई पेंशन स्कीम को बंद कर पुरानी पेंशन चालू करने की मांग की। में केंद्रीय नेतृत्व के आह्वान पर अजमेर रेलवे कैरिज कारखाने के बाहर रेल कर्मचारियों ने अपने विभिन्न लंबित मांगों को लेकर जोरदार विरोध प्रदर्शन कर नारेबाजी की। एनपीएस नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। एनपीएस मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। एनपीएस मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। दिए गए एरियर का भुगतान शीघ्र करो, शीघ्र करो, मुर्दाबाद। रेल प्रशासन मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। रेल प्रशासन रेल प्रशासन दिए गए एरियर का भुगतान शीघ्र करो, रेल प्रशासन मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। भारत सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। किसी से भीख मांगते, हम अपना अधिकार मांगते, नहीं किसी से भीख मांगते। एनपीएस को चलेगा, नहीं चलेगा। रेलवे में एनपीएस नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। रेल मंत्री, वित्त मंत्री, वित्त मंत्री, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। रेलवे में एनपीएस नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। रेलवे में एनपीएस नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। रेलों का बेचना बंद करो, बंद करो। आह्वान पर जो विरोध पखवाड़ा मनाया जा रहा था, उसी विरोध पखवाड़े के तहत आज यहाँ कैरिज कारखाना अजमेर में एनपीएस के विरोध में नाइट ड्यूटी अलाउंस की जो सीलिंग लगा रखी है भारत सरकार ने, जो 18 महीने की हमारे डीए की किस्त रोक रखी है भारत सरकार ने, इत्यादि तमाम मांगों के लिए यहाँ प्रदर्शन करने का काम किया हमारे सभी जुझारू साथियों ने। आपको बता दूं, चाहे वो हमारे वरिष्ठ एसएससी साथियों के 4600 से 4800 का केस हो, चाहे कोई हमारे एनपीएस का मुद्दा हो, चाहे नाइट ड्यूटी अलाउंस में सीलिंग लगाने का भारत सरकार ने काम किया। मैं मीडिया के आप लोग साथियों से पूछना चाहूँगा साथ में ही कि क्या एक आदमी अगर उसकी तनख्वाह 44,000 समथिंग हो जाती है तो क्या उसको नाइट में नींद आना बंद हो जाती है? मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक वरिष्ठ साथी तो और ज़्यादा आराम की ज़रूरत होती है, फिर भी वरिष्ठ साथी यहाँ के अगर काम करता है तो कहीं ना कहीं वो भी नाइट ड्यूटी अलाउंस रात्रि पारी जो भत्ता है उसका लेने का हकदार होता है। मैं इस प्रदर्शन के माध्यम से, आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से भारत सरकार को आगाह करना चाहता हूँ और कि हमारी मांगे जल्द मानने का काम करे। मुख्य मांग क्या है? हमारी मुख्य मांग एनपीएस का है कि हमारे यहाँ मलेरिया दिवस के अवसर पर जन जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई। विश्व मलेरिया दिवस के उपलक्ष्य में वैशाली नगर स्थित शहीद भगत सिंह उद्यान में लॉयंस क्लब अजमेर पृथ्वीराज द्वारा जन जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई। जन जागरूकता अभियान के तहत लॉयंस क्लब के सदस्यों द्वारा उद्यान में आने जाने वाले लोगों और आसपास के क्षेत्रीय लोगों को मलेरिया के प्रति जागरूक करते हुए पत्रकों को वितरण किया गया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के तौर पर चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के पूर्व निदेशक डॉक्टर भगत सिंह गहलोत ने शिरकत की और आम लोगों को मलेरिया के प्रति जागृत किया। आज लॉयंस क्लब अजमेर पृथ्वीराज की ओर से विश्व मलेरिया दिवस पर भगत सिंह गार्डन में आमजन को जागरूक किया। इस अवसर पर डॉक्टर साहब गहलोत साहब ने लोगों को बताया कि किस प्रकार मलेरिया फैलता है और इसकी रोकथाम कैसे करनी चाहिए। पैम्पलेट भी, साथ ही पैम्पलेट भी वितरित किए। उसमें सभी जानकारी थी कि इसके लक्षण क्या हैं, बचने के उपाय क्या हैं और ये कैसे फैलता है, कि आसपास गंदा पानी इकट्ठा नहीं होना चाहिए, पानी छानकर और ढककर रखें और मौसम में मतलब मच्छरों से रोकथाम करें तो बहुत हद तक मलेरिया से बचा जा सकता है। आभा गांधी, क्षेत्रीय अध्यक्ष। वर्ल्ड सोसाइटी की संस्थापक अंबिका हेड़ा द्वारा सभी को समाज सेवा के प्रति समर्पित रहने की शपथ दिलाई। सोसाइटी की ओर से कार्यकारिणी का गठन किया गया। संस्था की संस्थापक अध्यक्ष अंबिका हेड़ा ने बताया कि समाज सेवा के प्रति समर्पित लोगों को कार्य करने की कार्यकारिणी में सभी को महत्वपूर्ण सामाजिक कार्य
प्रति लोगों को जागरूक करने की शपथ दिलवाई गई। ने अपना कोविड के बाद में एक बार सफ़र वापस शुरू करा है, जो हमारा खुशियां बांटने का सफ़र है, हम उसको वापस चालू कर रहे हैं और सभी का सहयोग इसमें चाहिए हमें। हमने वापस हमारी कार्यकारिणी का आज गठन किया, जिसमें हमने सभी को पोस्ट दी है, सभी को वापस पकड़ लिया है कि आ जाओ और बस लग के अब मिलकर काम करना है। और सभी संस्थाओं में जैसे हम पहले करते रहे हैं, छोटे बच्चों के लिए काम करते रहे हैं, हम अंध विद्यालय में, बधिर विद्यालय में, जहाँ भी हमारी ज़रूरत रही हमने समय समय पे अपना योगदान दिया है, जाके खुशियाँ बांटी हैं और खुशियाँ पाई हैं। तो हम उसी तरीके से काम आगे करते रहेंगे। यह हम आपको विश्वास दिलाना चाहते हैं कि फ्लाइंग बर्ड सभी के साथ हमेशा है, हमेशा है। आज क्या हुआ? आज हमने कार्यकारिणी का गठन किया है और जो हमारा एनुअल जो कंट्रीब्यूशन रहता है, सभी का सहयोग राशि जो रहती है, वो हम जमा कर रहे हैं। आज का कार्यक्रम इसमें हमने आज का जो है अंजू जाजू को अध्यक्ष बनाया है, विजय लक्ष्मी मोना को हमने वाइस प्रेसिडेंट बनाया है, अंजू सोनी को हमने जॉइंट सेक्रेटरी बनाया है, दीपा हेड़ा को हमने सेक्रेटरी बनाया है, सोनू लखोटिया को हमने पब्लिक हेड बनाया है और नेहा अरोड़ा को हमने आज हमने मीडिया का हेड बनाया है। इसी तरीके से हमने सारा मिली बायती को हमने ट्रेजरर बनाया है। बाकी रितु मुर्किया और सुमन भाटी, ये लोग सब हमारी टीम में आगे काम करेंगे सर। अंबिका हेड़ा फ्लाइंग बर्ड संस्थापक अध्यक्ष। पेंशन बंद करने और पुरानी पेंशन चालू करने को लेकर जिला कलेक्टर को दिया ज्ञापन। में अन्य विभागों के सरकारी कर्मचारियों को बजट घोषणा के तहत पुरानी पेंशन स्कीम का लाभ देने वाली प्रदेश की गहलोत सरकार से विश्वविद्यालय के कर्मचारियों को भी यही लाभ दिए जाने की मांग करते हुए अनुसूचित जाति और जनजाति वर्ग के कर्मचारियों ने अपने रोष का इजहार किया। मुख्यमंत्री के नाम जिला कलेक्टर को ज्ञापन देने आए कर्मचारियों ने कहा कि प्रदेश के किसी भी विश्वविद्यालय में या स्वास्थ्यशाही संस्थाओं में कार्यरत कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना के लाभ से वंचित किया गया है, जबकि गहलोत सरकार ने अपने बजट घोषणा में पुरानी पेंशन स्कीम को लागू करने की ज्ञापन दिया है। हमने राजस्थान सरकार द्वारा अभी 23 फरवरी को बजट में जो ओपीएस लागू की है उसके संदर्भ में ज्ञापन दिया है और ओपीएस राजस्थान सरकार ने लागू की है, लेकिन राजस्थान सरकार ने राजस्थान के जितने भी विश्वविद्यालय हैं, स्वायत्तशासी संस्थाएं हैं, उनमें लागू नहीं किए हैं। इसलिए हमने ज्ञापन दिया है और हम चाहते हैं कि सरकार इसको जल्दी से जल्दी लागू करे। धन्यवाद। आज कलेक्टर साहब से मिले, क्या आश्वासन मिला आपको? कलेक्टर साहब ने ये कहा कि हम सरकार को आपकी बात आगे तक पहुंचा देंगे। आपका नाम? सुनील कुमार खींची। सरकार के राज्य मंत्री और केश कला बोर्ड के अध्यक्ष महेंद्र सिंह गहलोत अजमेर में अपनी 2 दिवसीय यात्रा के दौरान सोमवार को पुष्कर पहुंचे। के तहत अमृत गौरव दांडी यात्रा निकाली जा रही है, जो आगामी 5 और 6 मई को अजमेर पहुंचेगी। उसी की समीक्षा और तैयारियों को लेकर कांग्रेस सरकार के राज्य मंत्री और केश कला बोर्ड के अध्यक्ष महेंद्र गहलोत 2 दिवसीय यात्रा पर अजमेर आए। केश कला बोर्ड, उस बोर्ड के अधीन 9 विभाग हैं। उन 9 विभागों की जितनी भी फ्लैगशिप योजना है, जितनी भी जन कल्याणकारी योजना है, उन योजनाओं को मैं धरातल पर लेकर के जाऊंगा। मैं गांव-गांव, ढाणी-ढाणी घूम करके मेरे समाज के लोगों से मुलाकात करूंगा और समाज के लोगों से उनके बीच में बैठ करके उनकी समस्याओं को सुन करके और उनके सुझावों को कागज पर लिख करके और राजस्थान के मुख्यमंत्री जी तक पहुंचाऊंगा और कम समय में जल्दी से जल्दी हम उन लोगों के लिए काम करेंगे जो हाथ से काम करने वाले लोग हैं, जो हुनरमंद लोग हैं, जो कलाकार लोग हैं, जो कारीगर लोग हैं और जो आज भी शिक्षा से वंचित हैं, राजनीति से दूर हैं, आर्थिक रूप से कमजोर हैं और सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं से दूर है, तो उनके बीच में जाकर के सरकार की योजनाओं को पहुंचाएंगे और उनके स्वास्थ्य के बारे में, उनके आर्थिक रूप से उनके मजबूत होने के बारे में, उनको शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए, उनको राजनीतिक चेतना पैदा करने के लिए हम उनको जागृत करेंगे और राजस्थान के अंदर आने वाली 2023 में पुनः राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनाने का। सर, राजस्थान के अलवर में मंदिर तोड़ा गया है, क्या कहेंगे? वो तो वहां पर भारतीय जनता पार्टी का बोर्ड है, भारतीय जनता पार्टी के वहां पर नेता हैं जो अलवर के प्रथम नागरिक के रूप में जाने जाते हैं। उन्होंने देश और प्रदेश के अंदर भाई को भाई से लड़ाने का जो उनका जो मंसूबा है वो पूरा नहीं होगा राजस्थान में। भारतीय जनता पार्टी का काम, आज पूरे देश की स्थिति आप देखिए, देश का बेरोजगार आज सड़क पर भटक रहा है,
देश का युवा है वो रोजगार के लिए तड़फ रहा है, और हिंदू को मुसलमान से लड़ाया जा रहा है, भाई को भाई से लड़ाया जा रहा है। देश के अंदर नशा, मैं राजस्थान का ही निवासी हूँ, राजस्थान पाकिस्तान बॉर्डर से लग रहा है, पंजाब पाकिस्तान बॉर्डर से लग रहा है, जम्मू और कश्मीर पाकिस्तान बॉर्डर से लग रहा है, गुजरात पाकिस्तान बॉर्डर से लग रहा है। हमारे जो पूर्वी प्रदेश है, उत्तरांचल है, मणिपुर है, मिजोरम है, आसाम है, बंगाल है, वो दूसरे, उत्तर प्रदेश है हमारा, तो वो दूसरे देशों से, दूसरे स्टेटों से वो जुड़े हुए, वहाँ पर नशा आ रहा है। तो आज देश की हालात बड़ी दयनीय है। भारतीय जनता पार्टी के लोग और वो नेता और वो पार्टी लोगों को बरगलाकर 2014 और जो 2019 में उन्होंने सरकार बना ली, लेकिन आने वाली 2023 में राजस्थान में पुनः कांग्रेस की सरकार बनेगी और 2024 में यूपीए गवर्नमेंट बनेगी माननीय सोनिया गांधी जी के और माननीय राहुल गांधी जी के नेतृत्व में हिंदुस्तान की सरकार बनेगी। और ये जो अलवर में जो कांड किया है, ये भारतीय जनता पार्टी का प्री प्लान कांड है। इसमें हमारे मुख्यमंत्री जी बड़े चिंतित हैं। उन्होंने तुरंत वहां पर लोगों से बात की, हमारे नेता वहां पे पहुंचे और इस बात को उजागर किया। भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने उजागर किया कि ये काम है, ये बीजेपी के लोगों ने। राजस्थान में कांग्रेस किन के चेहरे पे चुनाव लड़ेगी? कांग्रेस का जो हाथ का निशान है, जो हमारा सिंबल है, कांग्रेस पार्टी के अंदर कोई गुटबाजी नहीं है। आपने देखा होगा पिछले 3 सालों में 8 उपचुनाव हुए विधानसभा। कार्यकर्ताओं ने राज्यपाल के नाम सावर तहसीलदार को सौंपा ज्ञापन। में जिले के सावर में पावन माता मंडल भाजपा के कार्यकर्ताओं ने सोमवार को तहसीलदार हरिंदर सिंह को राज्यपाल के नाम विभिन्न समस्याओं को लेकर ज्ञापन सौंपा। पूछिए किस मामले को लेकर ज्ञापन दिया गया आज? देखिए, भारतीय जनता पार्टी के हमारे जिलाध्यक्ष जी और सभी जनप्रतिनिधि, सभी पार्टी के पदाधिकारीगण और मैं स्वयं यहाँ सावर के अंदर अभी तहसीलदार जी को हम महामहिम राज्यपाल के नाम ज्ञापन देने आए हैं कि राजस्थान में और विशेष तौर से यहाँ सावर और केकड़ी विधानसभा क्षेत्र के अंदर अराजकता है। यहाँ आज पानी के लिए त्राही मची हुई है, भीषण गर्मी है, पर पानी पर्याप्त मात्रा में पीने का पानी उपलब्ध नहीं हो पा रहा है, और तो पशुओं के लिए तो बहुत मुश्किल का काम है। दूसरा, आज यहाँ उपखंड कार्यालय खुल गया है, परंतु कोई उपखंड अधिकारी बैठने की या उनकी कोई नियुक्ति नहीं हुई है। यहाँ पंचायत समिति बन गई है, परंतु प्रधान कहाँ बैठे, वहाँ अधिकारी कर्मचारी कहाँ बैठे, और आज पूरे अराजकता का माहौल बना हुआ है। इसलिए हम तहसीलदार जी को ज्ञापन देने के लिए हम सभी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, यहाँ जिलाध्यक्ष जी और सारे सब कुछ हम यहाँ जनप्रतिनिधि और पार्टी के पदाधिकारीगण आए हैं। हम चाहते हैं कि ये सरकार अब बिल्कुल, जब भ्रष्टाचार में नंबर 1 राजस्थान देश में आ गई है, महिला अत्याचार में नंबर 1 आ गया है, आज अनुसूचित जाति जनजाति के अत्याचारों पे नंबर 1 आ गया है, आए दिन गुंडागर्दी और इस तरह का आगजनी और इसी तरह के कई तरह के जो हो रहे हैं, मंदिरों को तोड़ा जा रहा है, गौशालाओं को उजाड़ा जा रहा है। ऐसी स्थिति में हम महामहिम के नाम ज्ञापन दिए हैं कि आखिर इस गहलोत जी सरकार को सद्बुद्धि आए और जनहित के काम करे। ये जन विरोधी सरकार है। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को अभी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। फिर मिलते हैं ताजा खबरों के साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत।